सो लेट्स गेट स्टार्टेड। और सबसे पहले हम लेंगे कुछ बॉइल्ड आलू जो कि मैंने पहले से मैश किए हुए रखे हैं, और अभी हम इसकी एक फिलिंग अच्छी सी बना लेंगे। तो कढ़ाई में लेंगे थोड़ा सा ऑयल, तेल हमारा अच्छा गर्म हो गया है, तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग, फिर इसमें जाएगा थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा फनल सीड्स का पाउडर यानी कि सौंफ बेसिकली। गैस धीमी करेंगे। इसमें मैंने लिया है एक बड़ा कटा हुआ, बारीक कटा हुआ प्याज, तो इसको डाल देते हैं और थोड़ा सा इसको सॉफ्ट होने तक इसको पका लेंगे। इनफैक्ट इसमें धनिया पाउडर भी डाल देते हैं अभी। दो छोटे चम्मच हरा धनिया। तो जिसको सॉफ्ट होने तक पकने देंगे, उसे छेड़ेंगे नहीं। और मीनवाइल अब हम अपनी ग्रीन चिलीज को स्लेट करेंगे। तो स्लेट कर लेते हैं जब तक कि ये प्याज हो रहा है। तो इनके हेड्स हटा देंगे, इन्हें डीप स्लिट करेंगे और इनके अंदर के सीड्स निकाल देंगे, ज़्यादा स्पाइसी हो जाता है। और सिमिलरली हम अपने बाकी के ग्रीन चिलीज को भी ऐसे ही स्लेट कर लेंगे। प्याज हमारे थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं, तो अब हम इसमें अपने मैश किए हुए आलू डाल देंगे। एट दिस स्टेज इसमें जाएगा थोड़ा सा मेथी का पाउडर यानी कि फेनुग्रीक सीड्स।
इसको अच्छे से फिर से मिक्स करेंगे ताकि सारे फ्लेवर्स आपस में अच्छे से आलू में मिक्स हो जाएं। हमारी फिलिंग अप्रॉक्सीमेटली तैयार है, तो हम इसमें सॉल्ट भी ऐड करेंगे और सॉल्ट एज पर टेस्ट। एट दिस स्टेज इसमें जाएगा थोड़ा सा आमचूर पाउडर, अब इसमें क्या करते हैं कि थोड़ा सा बेसन भूनेंगे हम, जिसमें बहुत ही थोड़ा सा ऑयल लगेगा। इसमें अब डालेंगे 1 टेबलस्पून बेसन, थोड़े से मसाले भी ऐड करेंगे। अभी मैंने डाला था मेथी पाउडर, थोड़ा सा सौंफ, थोड़ा सा धनिया पाउडर, अब इसको अच्छे से भून लेंगे। इसको करीब 5 से 7 मिनट तक भूनना है। आप देखिए मेरा बेसन बहुत अच्छे से अब भुन गया है, कढ़ाई भी छोड़ रहा है। तो अब इस स्टेज पे इस पे जाएगा थोड़ा सा पानी। कंटिन्यूस चलाते रहना है, वरना इसमें लम्स आ जाएंगे। कितने अच्छे से ये भुन गया है, इसने कढ़ाई भी छोड़ रही है, इसका मतलब कि ये बहुत अच्छे से भुन गया है। इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे और उसके बाद बस जो हमारे तैयार किए हुए आलू थे उनको इसमें मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा नमक और जाएगा। कितने अच्छे से बेसन भुन गया है। तो हम अपना जो पहले हमने आलू की फिलिंग तैयार की थी वो इसमें मिक्स करेंगे। एक बार में सारा नहीं डालेंगे, थोड़ा डालेंगे, मिक्स करेंगे, फिर बाकी को डालेंगे।
आंच बिल्कुल मिनिमम रखिएगा। अब बाकी का बचा आलू भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। ये हो गई हमारी फिलिंग अब परफेक्ट तैयार। और अब हम इसको ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। और अब इसको करीब 15 मिनट अप्रोक्स इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो अब आलू को करीब 15 मिनट हो गए हैं, तो और ये ठंडे भी हो गए हैं। तो चलिए अब इनको स्लिट की हुई चिलीज में फिल करते हैं। थोड़ा सा ठीक है। ये फिल हो गई है। तो अब सिमिलरली हम अपनी बाकी की चिलीज को भी फिल कर लेंगे। तो अब हमारी सारी चिलीज फिल हो गई हैं। अब हम इनको पैन में पकाते हैं। तो अब इसके लिए अब हम एक पैन में ऑयल हीट अप करेंगे। इसको पूरे पैन में अच्छे से स्प्रेड होने दें। ऑयल हीट अप हो गया है, और अब हम इसमें एक एक चिलीज अपनी डाल देंगे। और फिर इसको मीडियम फ्लेम पे कर दीजिए और ढक देंगे। अब हम इसको 1 से 2 मिनट के लिए पकने देंगे। अब इसको 1 से 2 मिनट हो गए हैं पकते हुए। तो आइए चलिए इसको पलटते हैं। पहले गैस धीमी कर देंगे। सारी मिर्च पलट गई हैं। अब इसको वापस से ढक देंगे। 1 से 2 मिनट के लिए दोबारा पकने देंगे। 1 से 2 मिनट हो गए हैं इसको। अब देखते हैं क्या हाल है। एक साइड से ये थोड़ी अभी कच्ची लग रही हैं, तो थोड़ा इसको और 1 मिनट के लिए रख देंगे। मिर्च आसानी से मारती नहीं है, तीखी है।
दोबारा टेस्ट करते हैं इसको। यप, दे लुक गुड, पक गई है अच्छे से। तो आइए अब करते हैं इनकी प्लेटिंग। भरवा मिर्च इज़ रेडी। आप खाइए इसको अरहर की दाल से और रोटी से, यू लव इट।